चटपटी और मसालेदार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन दबाइए और हर एक न्यूज सबसे पहले पाइए। भोजपुरी फिल्मों के सुपरस्टार पवन सिंह भारतीय जनता पार्टी में शामिल होकर भोजपुरी इंडस्ट्री को चौंका के रख दिया है। जी हां, उन्होंने बकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बीजेपी में शामिल होने की घोषणा की है। पवन सिंह को बीजेपी में शामिल होने पर भोजपुरी फिल्मों के सुपरस्टार दिनेश लाल यादव निरहुआ ने उन्हें विश किया है। जी हां, दिनेश लाल यादव निरहुआ ने पवन सिंह को फोन करके बीजेपी ज्वाइन करने पर उन्हें हार्दिक बधाई दी है और दिनेश लाल यादव निरहुआ ने कहा है कि मोदी जी के मिशन को पवन सिंह आगे बढ़ाने में मदद करे और साथ ही साथ पवन सिंह मोदी जी को स्वच्छ भारत अभियान को आगे बढ़ाने में अपना योगदान भरपूर दे। अभिनेता से नेता बने पवन सिंह ने कहा कि मैं मोदी जी का बहुत ही बड़ा प्रशंसक हूं, उनकी वजह से ही मैं इस राजनीतिक में आया हूं। मैं राजनीतिक में विधायक या सांसद बनने की हैसियत से नहीं आया हूं। आपको बता दूं कि सोमवार को भाजपा कार्यालय में पवन सिंह ने पार्टी की सदस्यता ली है। इस दौरान पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव अरुण सिंह के साथ साथ बिहार प्रभारी भूपेंद्र यादव मौजूद थे। भाजपा नेताओं ने पवन सिंह को भगवा गमछा ओढ़कर उन्हें पार्टी में शामिल किया। इस मौके पर सुपरस्टार पवन सिंह ने कहा कि वो पार्टी में नेता बनने के लिए नहीं बल्कि कार्यकर्ता बनने के हैसियत से आए हैं। उन्होंने आगे कहा कि मैं करीब 25 साल से भोजपुरी इंडस्ट्री में भोजपुरी गाने गा रहा हूं और करीब 10 साल में भोजपुरी फिल्मों में काम कर रहा हूं। राजनीतिक में तो मैं अभी नया नया ही सिपाही भर्ती हुआ, मुझे राजनीति की ज्यादा जानकारी नहीं है। पवन सिंह भोजपुरी फिल्मों के बहुत ही बड़े सुपरस्टार माने जाते हैं। उन्होंने भोजपुरी फिल्म रंगीली तोहरी चुनरिया तोहरे नाम से भोजपुरी इंडस्ट्री में कदम रखा था। पवन सिंह भोजपुरी सिनेमा को कई बड़ी सुपरहिट फिल्में दे चुके हैं। अपनी गायकी से अलग मुकाम हासिल करने वाले पवन सिंह का गाना लगावे लू जब लिपस्टिक पार्टी का जबरदस्त थीम सॉन्ग है। लगावे लू जब लिपस्टिक के अलावा पवन सिंह ने कई दूसरे भोजपुरी गाने भी काफी ज्यादा लोकप्रिय रहे हैं। आपको बता दें कि इससे पहले भोजपुरी फिल्मों के रवि स्टार रवि किशन भी बीजेपी में शामिल हुए थे।